ए मुझको लुगाई दे, कहानी दे बाड़ी दे, मुझको लुगाई दे, मुझको लुगाई दे, कहानी दे बाड़ी दे, मुझको लुगाई दे। जड़ा यार लकड़ है क्या? इन लकड़ा तने कोई देता ही नहीं दे, हरगिज नहीं मिले तने। ए मुझको लुगाई दे, गले घर ले लुगाया, कहानी दे बाड़ी दे, ये भगवान मुझको लुगाई दे। चुप रही जा, बोल जा मती। हाँ हेलो, कौन बोर्जी सरपंच बोलो? कटू कोसड़ो? हाँ बोलो सा, कटे बारे बॉम्बे में? अच्छा लंदन में? मैंने थोड़ा ऊंचो होनी चाहिए, थोड़ा पंचा कहीं करूं। हाँ बोलो। ठेठ लंदन बटे तो आगो तो किकर स्टाको भेड़ियो बटे तो आगो किकर जावला मा बात किकर हुई बात। अच्छा फिर अधूरा रहेगा यूं किन चक्र में? तो लंदन में बड़ा घड़ी बैठा नहीं, गोरे गोरे आदमी एकदम फूट रहे तो बड़ा तो कराए तो करनी धान तो मोटी मोटी पहुंच है वो पंचा। अच्छा देशी टाबर चाहिए यूं? हाँ तो एडो तुम्हारे एक ध्यान में है, हमें बजे लंदन तो एकदम आवा की कोई मानकर की शादी नहीं कोनी रे, तो बटे कोई बस आवे गई, बस एक रोड पे जाए करनी, स्कूटर एक साइकिल लेके आवे तो बताओ करनी हो, मैं तो आ जावा। अच्छा फ्लाइट आवे यूं? अच्छा उड़े अभी जा कहीं? हाँ तो आ जावा, मैं तो होच मत करो, आ जावा। तो ते हमारी बात उड़ो, माने की जो छोरी ने बटे चौरिया में बैठ रखो तो उबाड़ दो मत, है जगह तो बैठ जाओ, थोड़ी देर रुको, माजड़ फूक जावा। ओ खाली हो तो मां भी रहेगा, आवाज दी गाइस टाइम लागी। हां मां भी रहेगा हाल हां मां भी रहेगा पंचा आवा। हाँ तो पंचा बैठ रहा बाप, थोड़ी देर रोकड़ी रखो था, आवाज दी जे मां भी रहेगा, मां निकल गा। हाँ तो मैं रखू था, रुको बट रुके नहीं जो आवाज में रखू, मैं ठीक है मोड़ो मत करो, रख दो हम आवा मां। अरे होयो कहीं है? अरे हाल थारे वेगो डेरो सेठ एगो थारे। अरे होयो कहीं तो बता दे रे। के बटे छोरी रो कोई मतलब है ओ फेरा में तो बीन छोड़न की प्रो 2000 चक्रा में ओ पता बीन वे जड़ो झाल इन देशी छई जे एकदम देशी मेत्यो गोरो और हाली पण बे के हां बीन एकदम देशी छई जे मारे। तो की जगह बे भूरजी पंच फोन करियो मने क्वेश्चन आड़ा, तो हमें है कि जे क्वेश्चन हालना? नहीं लंदन हालनो लंदन। तो काका लंदन के कराला? अरे बे टिकट भेजे बे मेल करे तू हाल फुर्ती हाल। किन में? फ्लाइट में उड़न हाल बजे एकदम यूं। तो काका टिफिन ले लो। अरे टिफिन की को नाके बड़ पापड़ एकबो करे न करबो करे तू हाल। अरे काका गाबट पहन ले। अरे थारे गाबो मतलब है तने छोरियो मतलब है हले का नहीं रे हाल गाबो हाल काका भूख लागोड़ी सुबह की खाई कोनी। हूं पछे कहूं पछे भूखो जे गई तने टुकड़ा ही पड़ी बटे छोरी बेटी चौनी में ठा पड़े कोनी गई तने बिने बीन छोड़न गीप्रो है फेरा मु वाद बिदरे नायगा। हां काका बटे ब्याह चालू है हैंग बटे बेटा मैं क्यों थे बेटा रे जो मावा जेड़ा माणी बाट जोई जो थे काईडी तुम्हारी कोनी बे भूरजी पंच आके हैंग व्यवस्था कराई दई अभी जाज रे महीने सब मिल जी बटे तू हाल हैंग रोटी न हैंग व्यवस्था सब छाप पानी नाता तू के तो गबे दूर मिल जावे बटे तू कई होच करे रे गबरो। हां वाजना तो हेलो वेलकम पीआरजी एयरलाइंस में आपका स्वागत है। नमस्कार पीआरजी एयरलाइंस में आपका स्वागत है। राम राम सा स्वागत है, स्वागत रो क्या काका स्वागत है। राम सा। अरे आप लोग कौन हो और ये क्या हुलिया बना के रखा है? हुलियम का टेंशन हुलियम है बुकुड़ सुकुड़ बाहर आयोड़े नहीं कोई टेंशन कोई है शोकन। अरे तो कई पूछे है तने ठा कौन बटे चौरियार में छोरी बैठी है। मैं लंदन जा रहा मैं। अरे सर इनके कहने का मतलब है कि आप ये कैसे कपड़े पहन के आए और फ्लाइट में आ गए? क्यों फ्लाइट में एड़ा कपड़ा चले को नहीं कहीं? आनो क्यों ना मतलब है कि बारे है जो के महीने गालना है यूं बारे कमीज यूं जको। अरे सर आप बनियान पहन के आ गए हो। नागा तो कोई नहीं बनियान पहन आया। हां मोड़े आ रही था जन जल्दी में आ गया बाया तने ट्रा कोनी माड़ मोड़ो कितो वे मा तो आया माड़ो जीव जाने है।
हाँ बेटे चौरिया में बैठी लुगाई मारा मार कैंसिल हो जाए तो खबर चक्कर में तो बाया थारे हम जन करनो कई है तने ठाको नि नीट पुगा जको पुगा हां तू एक्स्ट्रा दिमाग मत लगा तने बापुड़ी हाथा जोड़ी है मैं समझू काका इने मैं समझू इने वाह हम तेरे समझा अब यूं है एक छोरी है लेंदर ने महीने जो चौरिया में बैठी है इन्हें धनी दाई जो मांग लियो जो को बैके मारवाड़ी छोरो ब्याह करूं एकदम मारवाड़ी से फूट रो तो मैं हाथ जाऊं तो हाथ घड़ी ब्याह हो सके इन बाद में जल्दी जल्दी में आएगा और हमें मैं टाइम आज नहीं पूछ लेन तो ब्याह बिगड़ी गया तो सही नहीं रहेगा तो अनाज पनीर चूल्हे पर देख लीजिए तो सर क्या बात कर रहे हैं? तो कहता हूँ रहमत पुगा दो लड़के को गालो कहीं दो चार एक यार एक हाथ धप देड़े पुगाई दो सर अभी मेरी तो कोई मैरिज की प्लानिंग नहीं है, मैंने तो अभी सोचा ही नहीं है। प्लानिंग तो कर लो प्लानिंग रो गई है प्लानिंग ही तो करनी है कर लो प्लानिंग रो गई अरे कई प्लानिंग करनी भाई मारे बटे जबान करियोड़े नी बोरजी पंचन है करा पड़े कोनी काका यूं है अट प्लान बने तो ठीक है नहीं तो बेटे तो ही ठीक है कोई दो लाडू आवे अपन बाप कर लियो यो सर अपना बोर्डिंग पास दिखाइए और अपनी सीट पे जाके बैठिए। और बड़ कई वे कई दिखावा बोर्डिंग पास। बॉडी दिखा काका बॉडी बॉडी दिखो यूं ऐसा बॉडी तो हमें हमारे दिखे पास में जिंदगी में कभी हुई को नहीं बोर्डिंग पास पर आधा कपा पहने दिखो पूरा कपा खोलन बताओ गए अरे सर आप रहने दीजिए, आप अपनी सीट पे जाके बैठिए। बाबा सीट में बैठो तो मार कुर्सी कटे बताओ वही तो हम कह रहे हैं, आपका टिकट दिखाइए। टिकट तो एक दफा बह जाओ हर कोई सीट में बह जाओ खाली हुई जो कि बह जाओ काका एक हाथे जाए हैंग सीट एक हाथे जाए बेटे हाँ ठीक है जना ठीक है अरे आप एक दूसरे की सीट पे नहीं बैठते। तो मान तो मोड़ मान तो बोली आंगड़ी बिठाए तो कोई मानी सीटा मत बहन कहीं करना है हाँ बैठ वो एक हाथ जाए हैंग सीट वैसे एक हाथ जाए काका नीचे बैठ दो मान तो सर एयरलाइंस अलाउ नहीं करता है, अपना टिकट दिखाइए। तो थान करने बोर्ड जी सरपंच और फोन आयो कोनी कहीं बैठ क्यों था जान बैठ जाओ हवी जहाज में बैठ जाओ थान मती पे पुगाई दी हम किसी भूर्जी सरपंच जी को नहीं जानते, आप अपना टिकट दिखाइए और सीट पकड़िए। बाबा की कोई यहाँ पे ऊपर रह जाऊँ काका ऊपर रह जाऊँ भाई मैं तो ऊपर रह जाऊँ थे बोर्ड जी सरपंच नहीं जाने के भाई यूं कहीं करे क्वेश्चन वाला जाकर फोन करिए मैं मान टिकट बुक कराए जाऊं जान देख पहला उन्होंने किसी और एयरलाइन से कॉल किया होगा। अरे और कौन नहीं करियो आई जेला हाउल जान दे तू मारी ने तू फेरा चुका है बात चौरी में बैठी भाई बाबा टी बूटी भेजाला माने पूगड़ो है हाल काका आप ऊपर रह जाओ हाल हां तो हेलो अरे यार पहली बार एडे फ्लाइट रे महीने एड़ा पैसेंजर देख। हाँ यार बोर्डिंग पास रो मतलब ध्यान नहीं और एरोप्लेन रे महीने वो एक तो अपनी बॉडी बताने लग गया और जो बोले मैं जिंदगी में कभी पास ही नहीं होया और तो और बोले भूर्जी सरपंच रो फोन आयो कई कोई जने गांव में बैठा सरपंच ने फोन करियो है अपने फ्लाइट रे बेइज्जती कर दी यार। दूसरा पैसेंजर कई सोचता होवेला हां तो किकर बैठा है जाने देखा आपा। अरे हाँ यार वे कह रहे था सीट नहीं मिली तो नीचे बैठ जावा और दूसरों कह रहे तो मैं खड़ो हो जाऊँ चेक करा जाने वे लोग की करे चल चल काका हां क्यों खिड़कियों बाहर मत झांक रहे हो अरे नहीं मार तो यूं लागे बतिया ऊंची वी क्या हाँ मार तो कान बोला होगा कोई दो थाप ठोकन बेड़ियो मने खांच खांचर खास खास हुनी तो नहीं बंदे को बोलो एक और मैं तो काका छो की कौन काका हम पूग जाओ आप तू हेट रहे एकदम मन पकड़ रह जाओ कहीं तो कटी टिकट पटक दिया कहीं तो की करियो काका स्लीपर लिया टिकट कड़ा लिया रे वो स्लीपर है पर अपन ऊपर रहना पड़े बादला या काका बादला आया अरे बंद मत पता तू अरे लगे हां तो अटेंड देख अरे काका हां अरे ओम जी चार होटल वाली कटे बस ये वाह अरे अरे सारी मत बता मत बाप आजाला मुंडा बटी राख तू तू 2 मिनट क्या कर रोका दे जब छाड़ी गाड़ी पीनी है ना तो रोको न तो मन नीचे मत देखा रे बतिया 2 मिनट बाद भजन करो गई 2 मिनट रोक ना ले जब छाड़ी गाड़ी पीना ला साफ पीना ला यो हाँ भूखी लागोड़ी है चाय पीनी है दो ही काम मुझे तो बुला बुला तो कटे गए को मारी गुलगुल्ला खावनी मन में आवे रे अटे एक बटन है बटन ने लेवा जाने एयर होस्टेज है वे दबा तो आई देख काका बटन दबाओ तो यही है जी सर हम आपकी क्या हेल्प कर सकते हैं? यूँ कहता मैं नीचे ओम जी रोटी लाउडी चाय रही तो थोड़ी देर रोक लो चाय आड़ी पी ना लाऊं भूखी लागोड़ी है क्या बात कर रहे आप समझ नहीं आ रहा मुझे। अच्छा उधर की बेटी रा बाप मां तो तू क्या मैंने भूख लागोड़ी है मैं देख थोड़ी देर नीचे रोक लेता होटल में खाना खान पे उड़ा लेता पाचे
सर फ्लाइट में सब अवेलेबल होता है और फ्री मिलता है। फ्री में है? फ्री में है गई? हाँ जी सर। तो भाई जी लुगाई फ्री मिले गई, लुगावड़ी फ्री मिलती है तो लेने जाओ, माने ही लंदन जाओ ना जरूरत ही कौन बड़ी ले लो करता है। अरे सर खाने पीने की चीजें फ्री मिलती है। खाने पीने की चीजें मिलती है? तो यूं करो ने 2 ताली छा लियो भरभरी है कोराहणी। नहीं दाल मुंगार खिचड़ी लियो, मारे तो दाल मुंगार खिचड़ी। सर ये चीजें फ्लाइट में अवेलेबल नहीं होती। तो बड़ो तो मिलता वेला बड़ो। अरे सर नहीं मिलता है। तो छा फायदे थोनी मिले तो वन ताड़ी भरबम 2 लिया जो की मत हड़को भेजियो। जी मिले जो कोई लियो, मिले जो कोई लियो, खानो है अपने तो फोकट तो कहीं काका तो कोई दे के ले ले। लियो लियो तो लियो, जो दान का ने अवेलेबल है वो लियो। सर सैंडविच मिलेगा और ऑमलेट मिलेगा। ऑमलेट है? उगली उगली बातें नहीं करनी भाई जी। हाँ और सैंडविच बड़ा कहीं वे? ग्रीन सैंडविच मिलेगा। और ग्रीन सैंडविच कहीं वे? हरा कलर है? सर ब्रेड के अंदर टमाटर ककड़ी वगैरह मिलेगी। तो फ्लाइट में ये चीज आवे यूं? काकड़िया नहीं जरा को कोई दही लियो जन लियो भाई, मंगा लगा का छो पेट भरवा कोई लियो जने लियो लियो। पर छोल ले जो काकड़िया ऊपरों। सर उसके लिए आपका बोर्डिंग पास चाहिए और ऑर्डर चाहिए। ऑर्डर में तो लिखो 2 किलो काकड़िया एंड 1.5 किलो टमाटर एंड पाव बुरिया माते 200 ग्राम में माते नींबू बढ़िया काटन माते पिचरन रस नेकन लाइजो जो खट्टे रहे तो सही रहे यूं ठेठ माने सब पर पारे देयो। लूण लेता जा तो लूण। हाँ मारी बात उन भाया 2 ताड़ी पहले 6 लान दे दे पर लाला तू कटिंग करा करो दादा बस लेन आबो कर दे। हाँ पहले देखते रहे क्या है, तुम लेके आ जाओ एक बार तो लियो। ओके सर लाते हैं। लेकर लेने जो थोड़ा। भूकंप मरा आमा काका हाँ काकड़िया तो गाँव में घनी खाई, हम मल्ला के आटे काकड़िया तो खानी है। काकड़िया लारो नहीं छोड़े रे। हाँ और है कई तो काका लंदन में काकड़िया ही जाए बटे मिन की बटी काकड़िया जरे। हाँ काका बात तो आई है, सही है। यूं तो काका बटे यूं गोरी गोरी रहे नहीं एकदम यूं गोरी गोरी थोड़िया रहे काकड़िया खाकान बॉडी बनाई गई अड़ी। कई बात करे। हाँ फूटी फूटी थोड़िया काका शोकन एकदम एकदम 2 है कि 1 है घनी है। काका भूख लगी है आई को नहीं है? घी कटे कोई बनान सब्जी बनान लेना है खेत में लेन बाद में लेना है दोपहरी। काका कोई टा घी तो है ना जाई को तो बटन दाबे कन धारे गई है मजा ही ले। कोई भाई खाली हाथ की कराई की लाई को नहीं? सर जो आपने ऑर्डर दिया है वो हमारे यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, जो अवेलेबल है आप उसी का ऑर्डर दीजिए। तो काकड़िया टमाटर नहीं कोनी कई बजन है कई अटे छा तो वेला काका की नहीं है बाड़ा को जाओ भाई जी जाओ ते पा जाओ। काका हाँ अटकी जीवन है को नहीं मार पेट में आटा हले अटे व्यवस्था है कहीं निपटने की व्यवस्था है? व्हाट? अरे निपटने रे क्यों निपटने रे मतलब निपटना क्या? अरे हल्को होने री व्यवस्था क्यों है कहीं एरोप्लेन में? इनो गोटो खराब है गोटो में हूँ। गोटा गोटा? अरे गोटा बोले तो फोटा मतलब इन्हें गलता बंदे पेट में घाटा बंदे घाटा इन्हें में मर्डर हालन होगा। ओ आपको फ्रेश होना है? हाँ फ्रेश होना माने हटके ले जाओ नहीं हलो हलो हाँ चलिए। ओड़ा लाल हाथ जोड़े लाल के ला रहे ओ सर ये वॉशरूम आप जा सकते हैं। ओए वॉशरूम और कोई कमरा दिखे इनमें तो कुर्सियां उर्सियां लागोड़ी है मैं निपटू की कर इनमें कोई लोटा वोटा पड़ी है कौन है? सर वो सीट है उस पर आपको बैठना है। ओ सीट है इनमें की है व्यवस्था नीचे बागवा को तो है? हाँ सर बिल्कुल है। तो मैं यूँ पूछता फ्लाइट कटे उड़ रही है? ये अभी पाकिस्तान के ऊपर से जा रही है। पाकिस्तान के ऊपर से लैंड कर रही है? तो ठीक है जना तो 100 बम फूकता। सर आप क्या बोल रहे हैं? मैं क्यों कौन बोलूं मैं क्यों ला रहा है कि हाथ जाओगे मैं देता हूँ। अरे सुन हाँ बोल कही। अरे वो इन्हें कंफ्यूज कर रही हो तो पता नहीं कौन सा बम लोग गिराने की बात कर रही हो तो कई मतलब वो कह रहे थे बम भले पटक दू कई केड़ा बम बता तो सही। वो कह रहे थे फ्लाइट कटी उड़ रही है माटी मेल दू कई। अरे पागल उन्हें पेट गड़बड़ है उन्हीं बात कर रही हो ला। ओ छी छी ये तो गंदा आदमी हो छी क्या ये सब दिन बस दो ही धरने रखे नजर थी तो मैं क्या करूँ। अरे उन्हें संभाला ना पाकिस्तान अलावा कटी और जैसा माता भी बम फेंक देला हाल तक नहीं आया इतनी देर हुई है। तू जा यार। नहीं नहीं तू जा तारो क्लाइंट है। ठीक है जाओ। तो एकदम आराम उठ गया है टॉस मिल गया है नीचे पाकिस्तान ने तो
हम कटे जान जी हरो जाए। अरे सर काफी देर हो गई, आप बाहर नहीं आए, क्या बात है? हाँ अरे सर मैं आपको बोल रही हूँ। अरे मैं नहीं आऊँ बाहर, मैंने तो गणितों की नींद आवे। अरे सर ये सोने की जगह नहीं, अपनी सीट पे जाके बैठिए। नहीं नहीं मैडम मैं तो अटे सो हूँ, मार नींद छो क्या बैठे बटे तो सीट है कोनी बटे उबो थाक दियो। मैं काका ने कह दीजिए मैं अटे होता हूँ। सर आपकी वजह से दूसरे यात्री परेशान हो रहे हैं। अरे एड़ी तेड़ी थार यात्री मैं तो मारा अटे हूँ। सर प्लीज। बाबा की कोई जोई तो प्यार के जन में आऊँ वहाँ बाहर। वो भी रही जाइए मती। आओ तो प्यार बुलाया जन आयो, बाकी मैंने तो हो रहा तो आनंद आई हूँ। मैंने कहीं तो कितने देश निवेड़ दिया मैं मैंने। जी आप कैसी बातें कर रहे हैं? कैसे पास कहीं क्या तो मैं तो सर आप अपनी सीट पे जाके बैठिए। मैं यूँ पूछता और सर आप क्या बदतमीजी कर रहे हैं? बदतमीजी कट करो, मैं देखो बट भीड़ा में क्यों जाओ योग जाओ। मैं पूछता था पनीर जड़ा हो कमारा हो। सर मैं कवारी हूँ। सही बताओ। सच्ची? सच्ची कमार क्या कर योगन तू कमारी है। सर आप अपनी सीट पे जाके बैठिए प्लीज। सीट में तू रहना पड़ी, मैं तो क्या वटे बात आता करना अपन निवेड़ो करना तू समझ है। सर जाके आप बैठिए अपनी सीट पे। मैं बटे जान बैठ जाऊँ, मैं ये पूछू तू कहना आई कि नहीं आई। सर वहाँ पे बटन दिया है, आप जितनी बार दबाएंगे हम आ जाएंगे वहाँ पे। ठीक है मैं बट बैठ दबाऊं। तू एक ले जाइए दूसरे दिन मत बैठ जा। हाँ एक ले जाइए आप जाइए। अरे यार वो तो मैंने सो गया। तो सोई गयो मतलब वॉशरूम में सोई गयो। कई बात कर रही है। निकाल तो सोई गयो। अरे कई निकाल तो सोई गयो। मेरी भाषा में बम निकाल तो सोई गयो। वो बोल रहे कि मैं तेरा बार बार बुलाऊंगा। तो जा भाई कस्टमर है। थारो माते दिल आई ये लगे। एड़े माते दिल आए मारो, हट पागल है। अरे थारो कौन कहवे, मैं तो उनो कह रही हूँ। उनो दिल थार माते आयो है। ओह पर एक काम कर, मैं तो नहीं जाऊंगा, तू जाइए। नहीं भाई थने बुलाए तो जाइए। मैंने कहा नहीं एक ले जाइए, यहाँ तक क्यों लेना है। सर क्या बोल रहे हैं आप? मैं क्या बोल रहा पर क्यों नहीं थने एक ले आनी है क्यों लेना है हाथ है। सर आप काम बताइए, हम आपकी सेवा के लिए हाजिर है सर। सेवा वास्ते हाजिर है, दो जने यूं की कर दूं एक ले आओ तो सेवा ही करवाओ। तो सर बदतमीजी मत करिए। कट करी बदतमीजी अच्छा तो कहीं करिए कोनी हूँ। देखो सर ये हम लास्ट बार बोल रहे हैं आपको, नहीं तो सही नहीं रहेगा। क्या सही नहीं रहेगा, मैं कहीं दादागिरी कट करी एक जने पटे तू बीच बीच आंगली कर मना करियो बात में ध्यान में दे। सर आप 14,000 किलोमीटर ऊपर उड़ रहे हैं, आपको पता है? अरे भले के किलोमीटर उड़ा मन कोई लेने देने नहीं है समझ में मैंने आएगी तो आएगी बस। सर यहाँ से गिरने के बाद हड्डियाँ भी नहीं मिलेगी आपकी। तार कहने का मतलब क्या है? अभी बताते हैं आपको। सर इनके कहने का मतलब है कि आप बदतमीजी से पेश आएंगे तो खिड़की से नीचे देखिए। कीड़ी मकोड़ियाँ नीचे दिखे जो दिखे तो वो कीड़ी मकोड़े दिख रहे हैं, आप तो दिख रहे। विकेट की बात करे गई ओके कह देखे मैंने ब्याह करना मार ब्याह करने जाना यूं कोई मारने भी कहीं बातें करो मन लंदन जाना है। पर आप बदतमीजी करोगे, ऐसे व्यवहार करोगे तो नहीं पहुंच पाओगे। चुप है नहीं कहीं बदतमीजी करोगे बच्चे तू टेंशन में नहीं आओ थोड़ी। सर आपने मुझे कैसे हाथ लगाया? हाथ ऐसे लगाया ना। सर आप बदतमीजी कर रहे हो। अरे दादागिरी नहीं करे समझ मैंने दादागिरी आप कर रहे हो। करने को किसने बोला? देख हवा में उड़ रही है तो यहाँ पे लखन ही अड़ा है। मेरा पैराशूट खुल गया। अरे पैराशूट नहीं, मेरी पैंट खुली है। अरे बिना हड्डी टूट जाए वाला। अरे हड्डियां नहीं टूटे, नीचे समुंदर है, तेरा निकल जावेला। तने कनो हो चाहे हो ना। कहिए हाँ लागे तारे तो कुछ होए आज। हाँ। पागल चल ड्यूटी कर। बहुत शानदार ड्यूटी होगी आज तो। चल